स्वागत है आपका वैश्य व्यापार न्यूज में। मैं हूं आपके साथ पूजा चौरसिया। शुरुआत करते हैं बड़ी खबरों से। दिल्ली में कांग्रेस के प्रदेश अध्यक्ष अजय माकन ने रविवार जाकिर हुसैन कॉलेज के पास से पेट्रोल और डीजल की बढ़ी कीमतों के खिलाफ 10 लाख हस्ताक्षर इकट्ठा करने के 3 दिन के अभियान की शुरुआत कर दी है। उनकी मांग है कि उत्पाद शुल्क और वैट कम करके पेट्रोल 34 रुपए और डीजल 32 रुपए प्रति लीटर की दर से लोगों को उपलब्ध कराया जाए। इस हस्ताक्षरों को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल को सौंपा जाएगा। भारतीय रेल में सफर करने वालों के लिए नींद उड़ाने वाली खबर। रेलवे ने हाल ही में जो नियम बनाया है वो आपकी नींद उड़ा सकता है। रेल में सफर करने के दौरान सोने को लेकर आपने कई बार झगड़े होते देखे होंगे। इस झगड़े को कम करने के लिए रेलवे ने सोने के आधिकारिक समय में 1 घंटे की कटौती कर दी है। दमोह जिले में 3 बालिकाओं की आग में जलकर दर्दनाक मौत हो गई। वहीं महिला को गंभीर हालत में इलाज के लिए जिला अस्पताल से जबलपुर रेफर कर दिया गया है। बताया जा रहा है कि इस मामले में महिला ने खुद आग लगाया, जिस दौरान तीनों बच्चियां आग की चपेट में आ गई। वहीं पुलिस मामले की जांच में जुट गई है। अभी अस्पताल में आग से जलकर भर्ती हुई है। उसका नाम रानी बता रही। उसके पति का नाम नेपाल सिंह लोधी है। मौसीकापुरा के रहने वाली है। थाना क्षेत्र नौटा लगता है और बहुत अधिक जली हालत में वो भर्ती हुई है। और उससे मैंने पूछा, बातचीत की है तो उसने बताया कि उसने स्वयं आग लगाई है और घर पर वो थी और उसी समय उसके बच्चे, छोटे छोटे बच्चे वो आग से निपट गए और उसी दौरान वो बच्चे भी जल गए। और इस समय हम डाइन डिक्लेरेशन उसका हम करा रहे हैं और नायब सिद्धार्थ साहब आ गए हैं। वो डाइन डिक्लेरेशन ले रहे हैं। इलाज है अस्पताल में डॉक्टर साहब जी सबको देख रहे हैं। जो कि जाँच में जो होगा वो सामने आएगा। आखिर विस्तृत जाँच मौके पर जाँच होगी और सभी लोगों के गवाह लिए जाएंगे। उसके बाद क्लियर होगा। दमोह में अग्रवाल समाज की ओर से हर साल की तरह इस साल भी अग्रसेन महाराज की जयंती के अवसर पर हर दिन अलग अलग प्रतियोगिताओं का आयोजन किया जा रहा है। इसी कड़ी में अग्रवाल युवा एकता मंच द्वारा अनुपयोगी वस्तुओं से उपयोगी वस्तुओं का निर्माण करने की प्रतियोगिता आयोजित की गई, जिसमें महिलाओं ने हिस्सा लेते हुए एक से बढ़कर एक उपयोगी सामान तैयार किया। इस प्रतियोगिता में शिल्पी, यंकित, मोनिका, कृति ने हिस्सा लिया। वहीं आयोजक मंच की ओर से पूनम, मोनिका, अंजलि, श्वेता, नितिन, अंशुल, अंकित उपस्थित रहे। इस प्रतियोगिता के प्रायोजक मां विंध्यवासिनी इलेक्ट्रिकल्स के दीपक अग्रवाल रहे। विकासखंड बेहटा परिसर में 3 दिवसीय अंत्योदय मेले का शुभारंभ किया गया, जिसमें कई सरकारी योजनाओं की जानकारी दी गई। सीतापुर के सांसद राजेश वर्मा ने कहा, 2011 की सूची के अनुसार बिना पक्का मकान वालों को आवास योजना का लाभ निश्चित रूप से मिलेगा। हमें शिकायत मिली है कि आवास योजना में बड़े पैमाने पर अवैध वसूली की जा रही है। इन भ्रष्टाचारियों का जड़ से इलाज किया जाएगा। सीडीओ डॉक्टर अरविंद कुमार चौरसिया ने बताया कि इस मेले का उद्देश्य सरकार द्वारा चलाई जा रही जन कल्याणकारी योजनाओं को आम जनता तक पहुंचाना है। इस मौके पर ब्लॉक प्रमुख ममता वर्मा, बीडीओ ओपी यादव, जेईएमई मनशा राम वर्मा सहित तमाम ग्राम प्रधान और ग्रामीण मौजूद रहे। मधुबनी के पुलपरास में फिर एक बड़ी हत्या का मामला सामने आया है, जहां लड़की अपने मामा के घर मेला देखने गई और गायब हो गई। काफी छानबीन के बाद लड़की की लाश एक कमरे में मिलने से लड़की के परिजनों ने NH 57 को जाम कर दिया और अपराधियों के फांसी की मांग की है। स्वामी सहजानंद महाविद्यालय के छात्र संघ चुनाव में शुक्रवार को मतगणना के दौरान छात्रों के 2 गुटों में विवाद के बाद जमकर मारपीट और पथराव से एसपी और पुलिसकर्मी समेत कई लोग चोटिल हो गए। हंगामे की सूचना मिलते ही सीओ सिटी हृदयानंद सिंह बड़ी संख्या में पुलिस फोर्स के साथ वहां पहुंचे और छात्रों को भगाना शुरू कर दिया। सारा समूह की सुपर लग्जरी टाउनशिप एमी वैली की बोली लगाने में अब तक केवल 2 ही खरीदारों ने दिलचस्पी दिखाई है। इस प्रॉपर्टी को सुप्रीम कोर्ट के आदेश के बाद नीलाम किया जाना है। इसकी रिजर्व कीमत करोड़ों रुपए तक तय की गई है। कंज्यूमर इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरर कंपनी डिक्सन टेक्नोलॉजीज की स्टॉक मार्केट की शानदार लिस्टिंग हुई। NSE पर डिक्सन टेक्नोलॉजीज का स्टॉक इशू प्राइस 1766 रुपए के मुकाबले 54% प्रीमियम के साथ 2725 रुपए के हाई रेट पर पहुंच गया। तो वहीं स्टॉक लिस्टिंग के बाद BSE का स्टॉक 2908 रुपए, जबकि NSE पर 2899 रुपए का हाई रेट पहुंचा। सप्ताह के पहले दिन शेयर बाजार की शुरुआत तेजी के साथ हुई। प्रमुख सूचकांक ने जहां 200 अंकों की तेजी दिखाई, वहीं निफ्टी ने अब तक का सर्वोच्च स्तर छू लिया। निफ्टी की ओपनिंग 10,133 के स्तर पर देखने को मिल रही है। तो वहीं नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पर मिड कैप में 0.81% और स्मॉल कैप में 1.10% की बढ़त देखने को मिल रही है।
व्यापार जगत से जुड़ी खबरों में बस इतना ही। देखते रहिए वैश्य व्यापार न्यूज। नमस्कार।